नमस्कार दोस्तों, लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। सूखी खांसी के लिए घरेलू उपचार। सूखी खांसी के घरेलू उपचार इसलिए आवश्यक है क्योंकि अक्सर सर्दी के बाद आपको इसकी समस्या हो सकती है। यह एक आम समस्या है जिसमें खांसी के साथ किसी प्रकार का श्लेष्म नहीं आता है। अधिकतर मामलों में सूखी खांसी वायरल संक्रमण और एलर्जी के कारण होती है। इसलिए इसे दूर करने के लिए सूखी खांसी के लिए घरेलू नुस्खे बहुत ही फायदेमंद होते हैं जो प्रभावी रूप से इसका इलाज करने में हमारी मदद करते हैं। तो आइए जानें सूखी खांसी के लिए घरेलू उपाय के बारे में। सूखी खांसी क्या है? आपके श्वसन अंगों को कफ के माध्यम से साफ करने की प्रक्रिया को खांसी कहते हैं। खांसी दो प्रकार की होती है, उत्पादक और गैर उत्पादक खांसी। उत्पादक खांसी फेफड़ों को साफ करने के लिए कफ या श्लेष्म का उत्पादन करती है, जबकि गैर उत्पादक खांसी, जिसे सूखी खांसी भी कहा जाता है, यह श्लेष्म का उत्पादन नहीं करती है। सूखी खांसी के कई कारण हो सकते हैं, जिनमें एसिड रिफ्लेक्शन या एलर्जी आदि हो सकते हैं। सूखी खांसी आपके दैनिक जीवन को प्रभावित कर सकती है, विशेष रूप से आपकी रात को यह कष्टदायक बना सकती है। क्या आप सूखी खांसी से परेशान हैं? यदि ऐसा है तो संभव है इसकी वजह से आपको कई बार शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा होगा, क्योंकि यह खांसी लगातार और बहुत देर तक चलती रहती है। सूखी खांसी आमतौर पर स्वास्थ्य समस्याओं या बीमारी के लक्षणों को बढ़ा सकती है। सूखी खांसी का बढ़िया घरेलू उपचार है अदरक। एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों के कारण अदरक का उपयोग खांसी में राहत दिला सकता है। अदरक का उपयोग करने से यह वायुमार्ग की सूजन को कम करता है, भले ही वह किसी एलर्जी के कारण हो। इसके लिए आप ताजे अदरक के रस का उपयोग कर सकते हैं। सूखी खांसी के इलाज के लिए आपको अदरक के रस और शहद की आवश्यकता होगी। इस मिश्रण का सेवन करने से गले की परेशानी और खांसी से छुटकारा पाया जा सकता है। इसके लिए आप अदरक के रस की कुछ बूंदों और इसकी बराबर मात्रा में शहद का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आप अदरक की चाय का भी सेवन कर सकते हैं। ताज़ा अदरक को पतले टुकड़े में काटें और इसे 2-3 मिनट तक पानी में उबालें। इस चाय का सेवन करने से भी आपको सूखी खांसी से राहत मिल सकती है, क्योंकि यह सूखी खांसी का बढ़िया घरेलू उपचार में से एक है। सूखी खांसी के देसी उपाय नींबू और शहद। क्या रात के समय आपको सूखी खांसी आती है? यह खांसी आपकी और दूसरों की नींद खराब कर सकती है। ऐसी स्थिति में आपको शहद और नींबू का सेवन करना चाहिए। इस हल्के पेय का उपयोग आप रात में सोने से पहले करें। यह आपके गले को आराम दिलाने और खांसी को शांत रखने के लिए उपयोगी होता है। साथ ही यह पेय आपके गले को रात भर हाइड्रेटेड रख सकता है। सूखी खांसी के उपचार के लिए 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नींबू के रस और 2 चम्मच शहद मिलाएं। इस मिश्रण का सेवन करने से श्लेष्म को हल्का करने में मदद मिलती है, जिससे कफ लाने में आसानी होती है। सूखी खांसी का इलाज करने के लिए आप नींबू और शहद से बने इस पेय को दिन में कई बार सेवन कर सकते हैं, जब भी आपको खांसी की समस्या हो। सूखी खांसी के इलाज के लिए पिए हल्दी और दूध। गले को साफ रखने के लिए हल्दी और दूध का सेवन करना चाहिए। सूखी खांसी का इलाज करने के लिए हल्दी वाले दूध में आप लहसुन को भी मिला सकते हैं। बस आप हल्दी वाले दूध में लहसुन की कलियों को डालकर उबालें। यह सूखी खांसी का सबसे अच्छा उपचार माना जाता है। यदि आपको लहसुन का उपयोग करने में परेशानी है, तो आप इसकी जगह पर अदरक का भी उपयोग कर सकते हैं। अदरक और लहसुन दोनों ही समान रूप से काम करते हैं। हल्दी वाला दूध इसलिए सूखी खांसी को ठीक करता है क्योंकि हल्दी में करक्यूमिन नामक सक्रिय घटक होता है। इसमें एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, जो संक्रमण के इलाज में मदद करते हैं। अदरक और लहसुन अंतों में रक्त संकुलन को राहत देने और प्राकृतिक एनाल्जेसिक के रूप में कार्य करते हैं। खांसी से संबंधित किसी भी समस्या के लिए आप रात में सोने से पहले इस दूध का सेवन कर सकते हैं। सूखी खांसी की आयुर्वेदिक दवा प्याज का रस। लहसुन की अपेक्षा प्याज खांसी के लिए हल्के विकल्प के रूप में उपयोग किया जा सकता है, लेकिन प्याज में कई ऑर्गेनोफिलर, यौगिक और फ्लेवोनॉयड पॉलीफेनल होता है, जो इस उत्कृष्ट एंटी माइक्रोबियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण प्रदान करते हैं। प्याज का रस मुख्य रूप से श्वसनी शोथ के इलाज में उपयोगी होता है। यह कफ का उत्पादन खांसी को कम करने में मदद करता है। प्याज का सेवन खांसी के दौरान होने वाला दर्द को कम करने के साथ ही जीवाणु वृद्धि को भी रोकने में सहायक होता है। सूखी खांसी का उपचार करने के लिए एक लाल प्याज का रस निकालें। इस रस का एक बार में 1 चम्मच रस लें और गले के संक्रमण को दूर करने के लिए धीरे धीरे इसका सेवन करें। आप इसका स्वाद बदलने के लिए इसमें बराबर मात्रा में शहद मिला सकते हैं, लेकिन केवल प्याज के रस का सेवन करना ज़्यादा फायदेमंद होता है। सूखी खांसी का रामबाण इलाज है अंगूर का रस। शुष्क खांसी का उपचार करने के लिए मीठे लाल अंगूर के रस का इस्तेमाल किया जा सकता है। सूक्ष्म जीवों के कारण कफ आपकी छाती में जमा हो जाता है,
ऐसी स्थिति में इसे दूर करने के लिए अंगूर के रस का उपयोग फायदेमंद होता है। ऐसा इसलिए कहा है क्योंकि अंगूर का रस म्यूकोलिटिक प्रत्यारोपण के रूप में कार्य करता है, जिससे कफ को हल्का करने में मदद मिलती है, जो खांसी से राहत दिलाता है। अंगूर में एंटीऑक्सीडेंट फाइटोकेमिकल्स की अच्छी मात्रा होती है। इनका लाभ लेने के लिए हर बार ताजे अंगूर के रस का उपयोग करना चाहिए। सूखी खांसी की अचूक दवा कलौंजी बीज, निगेल सटाइवा के छोटे काले बीज, जिन्हें आमतौर पर काले जीरे या कलौंजी के नाम से जाना जाता है, यह औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। ऐसा माना जाता है कि यह केवल मृत्यु का इलाज बस नहीं कर सकता है, लेकिन यह हर प्रकार की स्वास्थ्य समस्याओं के लिए फायदेमंद होता है। विशेष रूप से इसका उपयोग खांसी के उपचार के लिए किया जाता है। कलौंजी के बीजों को कुचलकर शहद के साथ सेवन किया जा सकता है, लेकिन यदि कलौंजी का तेल उपलब्ध हो तो यह और भी फायदेमंद होता है। आप कलौंजी बीज के तेल के साथ साथ आधा चम्मच शहद का दिन में 2 बार सेवन करें। यह सभी प्रकार की खांसी से छुटकारा दिलाने में मदद करता है। बच्चों की खांसी की अचूक दवा एलोवेरा जूस। कई प्रकार के स्वास्थ्य और सौंदर्य लाभ के लिए एलोवेरा का उपयोग किया जाता है, लेकिन यदि आप सूखी खांसी से परेशान हैं तो भी एलोवेरा का उपयोग फायदेमंद होता है। एलोवेरा में प्राकृतिक जेल होता है जो गले और त्वचा की कोशिकाओं को सूजन से राहत दिलाने में मदद करता है। एलोवेरा में एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं, जो एलर्जी और गले के संक्रमण के कारण कफ रहित खांसी या सूखी खांसी से छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं। इसके अलावा ये शरीर में मौजूद उन रोगाणुओं से लड़ने में मदद करता है जो खांसी को बढ़ावा देते हैं। आप एलोवेरा की एक पत्ती को तोड़कर इसका गूदा निकालें। आप इसका जूस बनाकर या ऐसे ही सेवन कर सकते हैं, लेकिन इसके कड़वे स्वाद को कम करने के लिए इसमें कुछ शहद भी मिला सकते हैं। खांसी का तुरंत इलाज के लिए तुलसी। आयुर्वेद में जड़ी बूटियों की मां के रूप में तुलसी को जाना जाता है। इसका उपयोग धार्मिक अनुष्ठानों के साथ साथ बहुत सी आयुर्वेदिक दवाओं के लिए भी किया जाता है। सामान्य रूप से तुलसी की पत्तियों का उपयोग प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने और संक्रमण को दूर करने के लिए किया जाता है। इस कारण ही खांसी दूर करने वाली अधिकतर सिरप में तुलसी का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। आप खांसी के प्रभाव को कम करने के लिए तुलसी के पत्तों को ऐसे ही खा सकते हैं। आप तुलसी के पत्तों के अलावा तुलसी के तेल का भी उपयोग कर सकते हैं। त्वरित राहत पाने के लिए आप तुलसी कैप्सूल का भी सेवन कर सकते हैं। आप घरेलू उपचार के रूप में तुलसी के पत्तों का उपयोग कर काढ़ा बना सकते हैं। तुलसी की पत्तियां आपकी खांसी का तुरंत इलाज करने की क्षमता रखती है। पुरानी सूखी खांसी का इलाज है पुदीना। मेंथल नामक एक छोटा सा यौगिक पुदीना जड़ी बूटी में मौजूद रहता है। पुदीना की पत्तियों या इसके तेल का उपयोग करने पर यह गले के संक्रमण, सूखेपन और खांसी को कम कर सकता है। सूखी खांसी का उपचार करने के लिए आप उबलते पानी में पुदीने की कुछ पत्तियां डालें। आप इस पानी की भाप लेने के लिए एक तौलिया से अपने सिर को ढकें और पुदीने की भाप लें। विकल्प के रूप में आप उबलते पानी में पुदीने के तेल का भी उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आप पेपरमिंट के चाय का भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि पेपरमिंट का उपयोग छोटे बच्चों के उपयुक्त नहीं है। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए लोटस आयुर्वेदा इंडिया।